पुरानी से पुरानी खांसी हो, खांसी की वजह से आपको सीने में दर्द रहता है, गले में दर्द रहता है, सर में दर्द रहता है, बेचैनी छाई रहती है और आप अंग्रेजी दवाएं खा खा के थक गए हैं, तो ऐसे में आयुर्वेद में आप लौंगाद बटी का सेवन कर सकते हैं। लौंगाद बटी का सेवन करने से आपको पुरानी से पुरानी खांसी दूर करने में आपको आराम मिलेगा। इसके अलावा आपके सीने में जकड़न, उसमें भी आराम मिलेगा। इसका 1 से 2 गोली दिन में 3 से 4 बार या 5 बार इसका सेवन करने से आपको इस चीज़ में राहत मिलता है। इसको जीभ पे रख के चूसने से आपको आराम मिल जाता है। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।